तो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे आने जाने वाले साधनों के नाम। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है बस। बस को हिंदी में बस ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है शिप। शिप को हिंदी में जहाज कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है फायर ट्रक। फायर ट्रक को हिंदी में फायर ट्रक ही कहते हैं। इसको दमकल भी कहते हैं। ये देखो बच्चों, ये है टेम्पो। टेम्पो को हिंदी में टेम्पो ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पुलिस कार। पुलिस कार को हिंदी में पुलिस कार ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है एम्बुलेंस। एम्बुलेंस को हिंदी में एम्बुलेंस ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है ट्रेन। ट्रेन को हिंदी में ट्रेन ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर को हिंदी में हेलीकॉप्टर ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो को हिंदी में स्कॉर्पियो ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है बाइक। बाइक को हिंदी में बाइक ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है रोलर। रोलर को हिंदी में रोलर ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है स्कूटी। स्कूटी को हिंदी में स्कूटी कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है स्कूटी। स्कूटी को हिंदी में स्कूटी ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है एरोप्लेन। एरोप्लेन को हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है कार। कार को हिंदी में कार ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा को हिंदी में ऑटो रिक्शा ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है ट्रक। ट्रक को हिंदी में ट्रक ही कहते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है मेट्रो ट्रेन। मेट्रो ट्रेन को हिंदी में मेट्रो ट्रेन ही कहते हैं।